सर मुझे कफ कोल्ड हो रहा है, क्या मैं बेबी को फीड करवा सकती एक्चुअली ये एक सवाल बड़ा कॉमन है कि माँ को कफ कोल्ड है या हल्की कोई इन्फेक्शन है, बुखार है, तो फीड करा सकते कि नहीं करा सकते। तो इसका जवाब ये है कि आप डेफिनेटली फीड करा सकते हो, क्योंकि जब मदर को कोई भी छोटी मोटी इन्फेक्शन होती है तो उस बॉडी उससे फाइट करती है और जो इम्यूनिटी बनती है वो बच्चे को मदर फीड के थ्रू ट्रांसफर हो जाती है। बच्चे के अंदर इम्यूनिटी नहीं होती पर मदर की फीड से वो ट्रांसफर होके बच्चे को पहुंच जाती है। आप ये प्रिकॉशन जरूर लें कि अगर आपको खांसी जुकाम है तो जब भी बच्चे को उठाना है या उसको प्यार करना है तो हैंड्स वॉश करके देखें और उसके बाद मास्क पहन के फिर फीड दें। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, अदरवाइज आप फीड करा सकते हैं।